नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। अति भीषण रूप नहीं घूर्णी बलय प्रभाव में राज्य में प्रबल वर्षा जारी रही। उपकूल जिला ठारू उत्तर ओडिशा जाए चारिड़े वर्षा होउची। आज सकाल ठारू राज्यर उपकूल जिलागुड़िक प्रबल वर्षा देखा मिली। विशेषकर बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी और खोर्धा जिले में वर्षा होउची एवं अधिकांश स्थान में पुणी थे जलबंदी समस्या नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी होती। सेपटे आगामी 24 घंटा मध्य राज्यर अधिकांश जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा जारी रही। जिला प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी होती। सेपटे आगामी 2 ରୁ 3 घंटा मध्य बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा कटक समेत पार्श्ववर्ती जिलागुड़िक प्रबल वर्षा सांगक बिजुली घड़घड़ी देखा मिल पवन बेग बढ़ा सह उपकूलवर्ती जिलागुड़िक 50 ରୁ 60 किलोमीटर पर्यंत पवन बहवा नहीं पाणीपाग विभाग सूचना देती। तेज कौन रही आसुवा लघुचाप को नहीं नुआ बड़ अपडेट एसहित पुणी आउ एक लघुचाप केबे सृष्टि हे से नहीं पाणीपाग विभाग एबेठारू आउ एक बड़ आकलन करछि। तेज कौन रही आज पाणीपाग को नहीं नुआ रिपोर्ट निश्चय जारी रखु। तासह आपण अंचल आज स्थिति कौन रही क्यों भली परिमाण में वर्षा होची निश्चय कमेंट बॉक्स में जनातु। ऐसा वीडियो भल लगे लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब करी घंटी बटन को दबाई रखु। प्रतिदिन पाणीपाग ताजा अपडेट पाइपर। तेज आंचलिक पाणीपाग केन्द्र मिलता सूचना अनुसार घनीभूत होइछि लघुचाप प्रभाव में राज्य में प्रबल वर्षा जारी रही। यहाँ जड़ित आउ एक घूर्णी बलयर ट्रप लाइन ओडिशा पर्यंत व्यापी और यह समुद्र पतन ठारू 5.8 किलोमीटर उपर सक्रिय रही पाणीपाग विभाग सूचना देती। प्रभाव में सारा राज्य में आज हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा हेब। विशेषकर उपकूल जिला समेत आज उत्तर उपकूल और उत्तर ओडिशार अधिकांश स्थान में वर्षा सांगक बिजुली घड़घड़ी और पवन बेग बढ़ा नहीं पाणीपाग विभाग सूचना देती। तेज आगामी 24 घंटा केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक और जाजपुर जिला येलो वार्निंग जारी होती जहाँकि प्रबल वर्षा सांगक बिजुली घड़घड़ी जारी रहा तुहाकु तुहा वर्षा लगी रहा नहीं संभावना करछि पाणीपाग विभाग। यह बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात नहीं गजपति गंजाम नयागढ़ खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा समेत कटक ढेंकानाल अनुगुल और सुंदरगढ़ जिला को येलो वार्निंग जारी होती। तेज समस्त जिला मानकर भयंकर बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात हेब और गोटे दुईटी स्थान में हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा जारी रहा नहीं पाणीपाग विभाग सूचना देती। तेज आगामी 24 घंटा मध्य समस्त जिला येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग।